हाँ तो भाई फ़िलहाल फाइनली वो दिन आ चुका है जिस दिन हम ट्रिप पे जाने वाले थे। तो आज हमारी ट्रेन है 6 बजे, तो आज हम फिर निकलते हैं। मैंने आपको बताया था कि ट्रिप पे जा रहे थे, तो फाइनली आज दिन आ चुका है। अब तैयार व्यार तो मैं हो गया हूँ फ़िलहाल, और फिर अभी कोई करीम बुक करते हैं ताकि उसमें सामान रखें और ख़ुद भी बैठें और फिर चलें स्टेशन की तरफ, क्योंकि अभी स्टेशन जाना है। वहाँ पर हमारे और भी फैमिली मेम्बर्स अलग अलग जगहों से आएँगे। कोई फोरके से आएगा, कोई नागन से आएगा। हम लोग यहाँ औरंगी से हमें भी वहाँ पहुँचना है, तो हम पहले वहाँ पर पहुँच के फिर आपको वहाँ का सीन दिखाते हैं कि क्या है कैसा नहीं है, कि क्या करना है। तो फ़िलहाल अभी यहाँ से वहाँ चलते हैं। अब सही है, अब बिल्कुल सही से हमने उन्हें गेट वेट बंद कर दिया बिल्कुल अच्छे से। गाड़ी हमने मंगा दी थी, अभी इसमें निकलते हैं फिर। सो फाइनली गाइस हमने कार मंगवा दी थी, ये बाइक पे मंगवाई थी, और अभी देखो कार में बैठे हैं, स्टेशन की तरफ जा रहे हैं। जैसे स्टेशन पर पहुंचते हैं फिर वहाँ पे आपसे मिलते हैं। अभी तो फ़िलहाल स्टेशन जा रहे हैं। Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. हाँ तो आपका भाई पूरा कैंट स्टेशन पे पहुंच गया था, बिल्कुल व्लॉगर वाले स्टाइल से। अब भी फिलहाल कैंट स्टेशन के अंदर जा रहे हैं। हाथ में बैग है हमारे, एक ये है बैग है, एक भाई की फुल वाट लगी हुई है, एक बैग उठाया हुआ है, पीछे ट्राइपॉड वाला बैग भी लगाया हुआ है। पूरी वाट लगी पड़ी है आपके भाई की अभी ना। हाँ तो आपको पता है फिर हमने कैंट स्टेशन पहुँच गए थे, और अभी देख लें यहाँ का व्यू। अभी फ़िलहाल कैंट स्टेशन पे ही खड़े हैं, अभी ब्रिज पे खड़े हैं। अभी पहले तो स्टेशन आके समझना पड़ता है हमें कि कौन सी ट्रेन कहाँ जाती है, कहाँ से आती है, कौन से प्लेटफॉर्म पे आ रही है। वही उसी चीज़ का वेट कर रहे थे। अभी देखें ट्रेन कब आती है। अभी तो थोड़ा घूमेंगे फिरेंगे क्योंकि हम हाँ तो भाई स्टेशन पे खड़े हुए थे, स्टेशन पे खड़े होकर वेट कर रहे थे ट्रेन का। अभी तक ट्रेन नहीं आया, लेकिन आपके भाई के साथ एक सीन हो गया, और जो बहुत बुरा सीन हुआ आपके भाई के साथ। आपके भाई को सारी ज़िंदगी याद रहेगा ये। क्या हुआ आपके भाई के साथ? ये सीन हुआ कि आपका भाई ना वॉलेट भुलाया घर पे वॉलेट भुलाया। अभी मम्मा को बताया, मम्मा ने तो ऐसा सुनाया सबके सामने, पूरी फैमिली के सामने, कि तुम्हें कदर नहीं है, ये वो बहुत सुनाया मम्मा ने। ये हुआ कि वॉलेट घर पे भूल गया मैं। अब ये है कि मम्मा से मैंने बात की, मम्मा बोली तुम टेंशन नहीं लो। तुम्हारा मसला यही है कि आपका भाई ना बस वॉलेट जो घर पे भूला है ना, इसका बड़ा दुख हो रहा है यार। ट्रिप की वजह से ना बहुत दुख हो रहा है इसका, कि यार पैसे घर पे रह गए सारे। पैसे, मेरा आईडी कार्ड, एटीएम कार्ड सब घर पे रह गया। I know that you're broken, but
पहले ट्रेन आ गई है गाइस और इसमें आप बैठते हैं, देखते हैं अभी पहले अपने बॉक्स ढूंढते हैं उसमें बैठते हैं। भाई ट्रेन आ गई है, आप देख सकते हैं ट्रेन आ चुकी है। आप बिल्कुल बैग वैग उठाते हैं, बैग भी अपने बहुत सारे बैग वैग उठाते हैं, फिर निकलते हैं। फाइनली हमारी ट्रेन अभी चल चुकी है और मैं बैठ गया हूँ और ट्रेन चल रही है हमारी। सही अभी अभी स्टार्ट हुई अभी कराची ट्रेन के। अभी हम यहाँ पे हैदराबाद पे पहुंचे थे। हैदराबाद पे अभी अभी हमारी गाड़ी रुकी थी। यहाँ पे कम से कम 15 मिनट गाड़ी रुकती है, तो हमने बोला थोड़ा हैदराबाद भी घूम लें, मतलब स्टेशन ही थोड़ा घूम लें, इधर उधर आगे पीछे देखें, क्योंकि यहाँ पे गाड़ी रुकती है, गाड़ी चेक वैक होती है और पानी वानी फिल होता है इसमें। तो वही मैंने बोला थोड़ा उतर के थोड़ा घूम ही लें। हैदराबाद पहुँच गए ना, अब तो मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं सो जाऊँ थोड़ी देर ना, ताकि आराम करूँ थोड़ा सा, सुबह ताकि फ्रेश हो तो अच्छे शॉट ले सकूँ। सोचूँ मैं ना, थोड़ा सोच रहा हूँ कि मैं सो जाऊँ थोड़ा सा। ये लाइट रेड हो रही है ना, जब तक कि ये गाड़ी नहीं चलेगी, और जैसी ये ग्रीन होती है वैसी ये ट्रेन ऑन हो जाती है। तो मतलब इसका ये सिग्नल होता है कि अगर ग्रीन हो जाती है तो ये चलने लग जाती है। जब तक रेड है जब तक नहीं चलेगी। तो जब तक रेड है मतलब बंदे उतरे, पैसेंजर उतरे, घूमे फिरें, जो करना करें। 15 मिनट अप्रोक्सीमेट गाड़ी यहाँ रुकती है। ये जब ना किसी स्टेशन पे गाड़ी रुकती है और बंदा घूमता फिरता है, इधर उधर टहलता है, जब से बैठे रहता है ट्रेन में और फिर जब उतर गया अब टहलता जाओ, एक अलग ही फील आती है, एक अलग ही मज़ा आता है इंसान का ना। Through the rough parts of it all, holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. हाँ तो भाई पहुँचे थे यहाँ पे, अभी रोड़ी से कोई आगे पहुँचे मैं तो सो गया था। जो रात में सोया हूँ तो अभी उठा रोड़ी पे, और रोड़ी पे उठा तो मोबाइल चार्ज नहीं। वहाँ पे स्टेशन में खड़े होते हैं मोबाइल चार्ज वाले, 30 रुपये में एक मोबाइल चार्ज कर रहे होते हैं। तो वहाँ से मैंने अपना मोबाइल चार्ज कराया। मोबाइल चार्ज कराते वक्त ना कोई शॉट लिया ना कुछ लिया, क्योंकि मोबाइल चार्ज हो रहा था। सो गया था मस्त, बिल्कुल सुकून से सो गया था मैं। अभी अभी उठा हूँ, अब सफ़र एंजॉय करूँगा। इतने अच्छे व्यू आ रहे हैं, खेत तो ये तो वो सब कुछ। अब सफ़र एंजॉय करूँगा क्योंकि मैंने पूरी अपनी नींद पूरी कर चुका हूँ। अब मैं सिर्फ सफ़र एंजॉय करूँगा। तो आपके साथ आ जाओ, सफ़र एंजॉय करते हैं। यहाँ पे आया था ये ट्रेन के एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स में जाने के लिए। यहाँ पे देखें ये कितना हिल रहा है, मतलब यहाँ इस वाले से इस वाले में जाने के लिए ये कितना हिल रहा है। सही है, ये देखो। अभी मैं आपको जाके दिखाता हूँ। वो भाई साहब ये देखिए, ये हम दूसरे में आ गए। अब मैं वहाँ जाके दिखाता हूँ आपको, देखें कितना हिल रहा है। ये देख सकते हैं आप, ये कितना हिल रहा है एक बॉक्स से दूसरा बॉक्स। ये इतनी स्पीड में चल रही है तो इसकी पटरियाँ भी शायद देखें, पटरियाँ आपको दिख रही होंगी यहाँ। आपका भाई पंजाब पहुंच गया है, क्योंकि ये स्टेशन है सादकाबाद का, और सादकाबाद से पंजाब लगना शुरू हो जाता है। तो अभी आपका भाई सादकाबाद पहुंच चुका है, और सादकाबाद के स्टेशन में हमारी गाड़ी रुकी हुई है। तो मैं थोड़ा सा ऐसे ही टहलने निकला था, क्योंकि सादकाबाद से पंजाब लग जाता है। तो अभी हम खड़े हैं, समझ लो पंजाब में, सिंध से बाहर आ गए हैं, अब हम आ गए हैं पंजाब में। अब यहाँ से जाना है हमें मुल्तान। तो अभी यहाँ खड़े में, अभी तो पूरा सफ़र आधा रहता है, वो इंजॉय करते हुए जाएंगे।
holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you मुल्तान पहुंच चुका है, अभी अभी पहुंचा है और अभी बहुत थकान हो चुकी है और फिलहाल अभी तो सिर्फ घर जाने की तैयारी है। अभी घर जाएंगे क्योंकि बहुत थक चुका हूं, मैं बहुत थक चुका हूं क्योंकि अभी अभी पहुंचा हूं। तो अभी देखते हैं घर जाते हैं, फिर अब इस ब्लॉग को तो यहीं पे एंड करता हूं। ओके, अल्लाह हाफिज़।